आँखें देखें मौन मुख सहा कहाँ नहीं जाए, लेख विधाता का लिखा कौन किसे समझाए, कौन किसे समझाए। वचन दिया सोचा नहीं होगा क्या परिणाम, सोच समझ कर कीजिए जीवन में हर काम। जीवन को समझा रहा जिया हुआ इतिहास, जब तक तन में श्वास है तब तक मन में आस, तब तक मन में आस। आस कह रही श्वास से धीरज धरना सीख, मांगे बिन मोती मिले, मांगे मिले न भीख, मांगे मिले न भीख। शत्रु धराशायी हुए ज्यों आंधी के आल, है ये गंगा पुत्र का पहला ही संग्राम। नहीं नहीं होगा नहीं यह भीषण अन्याय, नीति प्रीति संघर्ष में प्राण भले ही जाए, प्राण भले ही जाए। चंद्र तरे सूरज तरे डिगे अडिग हिमवंत, देवव्रत का भीष्म व्रत रहे अखंड अनंत। साधन सुख के मन दुखी रही अधूरी साध, भूल न पाता मन कभी मन माना अपराध, मन माना अपराध। अपराधी भावना मृत्यु कामना मूल, गया अग्निरथ रह गए शेष चिता के फूल।
चली सुरक्षित सैन्य से हर्षित कन्या रत्न प्रिय दर्शन की आस में देखे सुंदर स्वप्न क्रुद्ध सर्पिणी बन गई सुंदर उपवन बेल दोष किसी का क्या भला भाग्य खिलाए खेल चंद्रवंश के चंद्र का असमय यह अवसान सिंहासन सुना हुआ राजभवन सुनसा माता यह संभव नहीं भीष्म करे व्रत त्याग चाहे शीतल सूर्य हो बरसे शशि से दाता एक है समदर्शी भगवान जैसी जिसकी पात्रता वैसा जीवन दान वैसा जीवन दान तमस रजस सतगुणवती माता प्रकृति प्रधान जैसी जननी भावना वैसी ही संतान वैसी ही संतान सत्यवती की साधना भीष्म व्रती का त्याग जागे जिनके जतन से भरत वंश के भाग धीर धुरंधर भीष्म का शिष्य धनुर्धर वीर उदित हुआ फिर चंद्रमा अंधकार को चीर दे हंस कर वर को विदा वीर वधु की रीत राजधर्म की नीत ये क्षत्राणी की प्री दे असीस ऋषि देव दे तुम्हें सदा वरदान गोद भरे जुग जुग जिए भाग्यवंत संतान
सुख दुख में समरस रहे, जीवन वही महान। राजभवन या वन गमन, दोनों एक समान, दोनों एक समान। नारायण दुख मंत, रो मत तेरी कोख में, आएंगे भगवंत। अंतवंत छह दीप है, सप्तम दीप अनंत, दो आंचल पक्ष की अष्टमी, अर्ध रात्रि बुधवार, कारागृह में कंस के भयो कृष्ण अवतार, भयो कृष्ण अवतार। के सूर्य है उदित उच्च के चंद्र, देवन दीन ही धुंधु भी तार मध्य स्वर मंद्र, तार मध्य स्वर मंद्र। छावर हो रहे बरसे सौ सौ धार, दमक दमक दामिनी कहे देखो मुख एक बार, देखो मुख एक बार। मथुरा तेरे त्याग से जागे ब्रज के भाग, जागे ब्रज के भाग। जाने जमुना जग नहीं श्री हरि को अवतार, पावन पद पर सन चढ़ी बढ़ी जमुन जलधार, बढ़ी जमुन जलधार। धार मध्य वसुदेव असहाय, श्री हरि ने रवि सुताहित दियो चर
नंदिनी आए नंद कुमार, त्याग बिना संभव नहीं, जीव जगत उद्धार, जीव जगत उद्धार। अत्याचारी कंस की कुमति बनी तलवार, अंत तुझे खा जाएगा तेरा अत्याचार। दया धर्म जब जब घटे बढ़े पाप अभिमान, तब तब जग में जन्म ले जग पालक भगवान। धीर धरो माँ देव की, दूर न दिन सुख मूल, अश्रु बनेंगे जननी के कल्प लता के फूल। मन मोहन की मोहिनी हरे अहम अभिमान, माया को मोहित करे मोहन की मुस्कान। मावा माखन दूध दधि जगे न इनमें जो ज्योत जगे घृत दीप में, घृत न तपे बिन होत, घृत न तपे बिन होत। नाथ्यों विषधर कालिया निर्मल कर दियो नी, मुरली मधुर जीवन जमुना ती। पापी हैं दोनों असुर अहंकार अभिमान, दोनों मर्दन करें तत्सदीय भगवान। गोबर धन धारण करें लीलाधर ब्रजराज, मोर मुकुट धर वे धरे गिरधर बन गए आज, गिरधर बन गए आज। क्षमा मांग ली इंद्र ने, मांगा यह वरदान, नारायण रखिए सदा नर अर्जुन का ध्यान,
नर अर्जुन का ध्यान। गो पृथ्वी वाणी किरण गतिमति माता ज्ञान। गो माता को पूज कर तिलक करे भगवान। मारक संहारक नहीं उद्धारक श्रीनाथ। सद्गति पाई असुर ने मर कर हरि के हाथ। कुमति गई पाई सुमति नारायण दर्शन हुए। शांत हो गया कंस आत्मा अमर अमोघ है नहीं साच को आ के मध्य है जीवन कर्म प्रधान। उज्जवल जिसका कर्म हो जीवन वही महान। जीवन वही महान। माता ममता मूर्ति के पंच पुजारी प्राण। माता का आशीष ही पुत्रों कुल। गुरुकुल के प्रमुख विद्या बुद्धि निधान। सद्गुण को ही सुलभ है सद्गुण की पहचान। चंद्र वंश पर चल रहे विषधर काले वाण। त्यागे कुमति कुसंग को जो चाहे कल्याण।
शिष्य सरल सत पात्र को फलता है गुरु ज्ञान, गुरु की राखे आन जो रहे उसी की आन, रहे उसी की आन। ज्ञान दान गुरु से लिया, दिया मान सम्मान, गुरुकुल को गौरव दिया शिष्य कृष्ण भगवान, शिष्य कृष्ण भगवान। नव युग का आरंभ है, पांच जन्य जय घोष, नाद सुजन परितोष प्रद, दुर्जन के प्रतिरोष। महाराज हैं राज के सब युग पुरुष महान, नव युग का आरंभ हो है सब आशावान। राजकुमारों को निरख हर्षित जन समुदाय, आज हस्तिनापुर नगर फूला नहीं समा, फूला नहीं समा। जाने जो बोले नहीं, जो बोले अनजान, कर्ण स्वयं कैसे कहे क्या उसकी पहचान, क्या उसकी पहचान। शंखनाद ने कर दिया समारोह का अंत, अंत कहां इस अंत का, कुरुक्षेत्र पर्यंत। घाव बड़ा अपमान का, तड़पे निश दिन प्राण, मन माना प्रतिशोध ही उसका करे निदान, उसका करे निदान। बिना गुरु दक्षिणा विद्या धन ने सार, जो औरों
अधिकार, औरों का अधिकार। बड़ी प्रीत है मीत की, बड़ा प्राण से मीत, जो जीते मन मीत का, जग लेता वह जीत, जग लेता वह जीत। धर्म कर्म निश्चित करो, सुनकर समय पुकार, जग में आए किस लिए, इसका करो विचार। स्वार्थ और अधिकार के रखी तलवार, काट फेंकती है किसे, देखे उसकी धार। बांच रहे हरि पत्रिका, सुनते प्रेम पुकार, अक्षर अक्षर देखते खुला प्रेम का द्वार। ज्वाला मुखी भविष्य है, आशंका मेराज, चिंता कुल है वीरता, वीर विवश है की लालसा, कुटिल बुद्धि का ज्ञान, कूटनीति के योग से बनता प्रलय समझ न पाए पांडुसुत, कपट चाल का जाल, प्रेम सना विष प्रेम से स्वीकारा तत्काल, स्वीकारा तत्काल। दुर्योधन के हर्ष का रहा नवारा पार, स्वयं जाल में आ फंसा आज पांडु परिवार, आज पांडु परिवार। जानो प्रथम निकास को, तब गृह करो प्रवेश,
सोच समझ लो विदुर का, युक्ति युक्त आदेश, युक्ति युक्त आदेश। धर्म कर्म कर्तव्य जो वही मनुज पछता। दुर्नीति संकेत हो कृष्ण कृपा हो चार, संकट की ज्वाला स्वयं बने मुक्ति की राह, बने मुक्ति की राह। जाको राखे बैरी हो, जो जग बैरी हो। भीष्म हृदय में जल उठी, लाक्षाग्रह किया, बंद किए गृह द्वार सब, रैन बिताए जाग। माता अरु लघु भ्रात दो, चले उठा कर भीम, पवन पुत्र का वेग था पवन समान असीम, पवन समान असीम। रखा प्रेम का मान, माता कुंती ने उसे दिया वधु सम्मान। काल बड़ा बलवान है,
नाच नचाए पांडु पुत्र भी मांगते भिक्षा घर घर जाए भिक्षा घर घर जाए। ऋतुएं बदले समय पर समय आ रहा पास अवसर देखो भाग्य का रखो हृदय विश्वास। लक्ष्य बने प्रतिशोध जब होता नष्ट विवेक पुत्र रूप में भी द्रुपद शस्त्र मांगता एक शस्त्र मांगता एक। अवसर परखे वीर को वीर परखता बाण आंख लक्ष्य पर पार्थ की करे मत्स्य संधान। पूर्व जन्म में थे दिए शिव ने जो वरदान वरे पांच वर द्रौपदी पांचों गुणी महान पांचों गुणी महान। छल का बल जब विफल हो छली विकल हो आप जब उल्टा पासा पड़े वर भी लगता शाप। अग्निसुता यह द्रौपदी धर्म कर्म के साथ पांडुसुतों संग जा रही लाने नया प्रभा। धन्य हस्तिनापुर हुआ धन्य राज गृह द्वार दीप आरती के जले हो स्वागत सत्कार हो स्वागत सत्कार। राज लक्ष्मी नव वधु मंगल द्वारा चार पांडुसुतों संग द्रौपदी सबने की स्वीकार सबने की स्वीकार। सज्जनता फिर झुक गई देखा बेबस रूप
पांडुसुतों के हित बनी। फिर वही काली धूप, पुत्र प्रेम के स्वार्थ में था अंधा धृतराष्ट्र, दिखा विवशता व्यर्थ ही किया विभाजित राष्ट्र। कर्म करे किस्मत बने, जीवन का यह मर्म प्राणी तेरे हाथ में, तेरा अपना कर्म, तेरा अपना कर्म। कुरुकुल को ऐसा डसा, अभिशापों का साप, किया विभाजन राष्ट्र का, गया आत्म बल कांप, गया आत्म बल कांप। अधिपति तीनों लोक के खाए विदुर घर साग, स्वाद भरा था प्रेम का साग, बना अनुराग, साग बना अनुराग। भोले से बलराम को करके मीठी बात, दुर्योधन की चाल ने फंसा लिया कर घात। आपने अधिकार दे पुत्र वधु को सौंप, वृक्ष बढ़े परिवार का दुख न करे प्रकोप, दुख न करे प्रकोप। अपमानित हो कर रहे शत्रु जहां चुपचाप, वही मौन तूफान की है पहली पदचाप। राज्य न जीतो जीत लो अपने हित के मीत, मीत बढ़ेंगे प्रीत से, वही सही है जीत। बिगड़ी बात संवारना सांवरिया की रीत, पार्थ सुभद्रा
मिल गए, हुई प्रेम की जीत। गंगा यमुना से मिली धाराएं अनमोल, द्रवित हो उठी द्रौपदी, सुन कर मीठे बोल, सुन कर मीठे बोल। अभिमानी के द्वार पर आए दीन दयाल, स्वयं चुन लिया अहम ने अपने हाथों का। छोड़ दिए बंदी सभी, किया उन्हें स्वाधीन, मीत पांडवों को मिले, हुए प्रीत मेलीन, हुए प्रीत मेलीन। सौ अपराधों तक कर दी क्षमा प्रदान, वचन दिया श्री कृष्ण ने, दिया मोक्ष वरदान, दिया मोक्ष वरदान। हरि उपकारी कर रहे आज अतिथि सत्कार, धन्य करे आतिथ्य को, धन्य करे व्यवहार। दिया दंड श्री कृष्ण ने, किया खंड अभिमान, आंचल चीरे द्रौपदी, बांध रही भगवान, बांध रही भगवान। प्रेमांचल में बंध गए, दिया वचन फिर आप, इस ऋण के भुगतान को जग न सकेगा माप, जग न सकेगा माप। विदुर धर्म से कह रहे दुर्योधन को देख, नेकी कैसी चाहिए, राजा कैसा ने, जान बूझ कर हारना थी शकुनी की चाल, हार बुनेगी अब यही कपट द्यूत का जाल, कपट द्यूत का जाल।
दुर्योधन के दुख को सह न सका धृतराष्ट्र, शकुनी ने उल्टा दिए नीति धर्म के शास्त्र। बोल अमोलक बोल है, बोल सके तो बोल, पहले भीतर तौल के फिर मुख बाहर खोल, फिर मुख बाहर खोल। छल ही छल का देवता, छल ही छल का पाप, डर ही डर को पूजता, डर कर अपने आप, डर कर अपने आप। मन में जलती आग थी, मुख में मीठी बात, खेल खेल में लूट ले दुष्ट लगाता घात, दुष्ट लगाता घात। कपट सौम्यता का करे, कपट पूर्ण सम्मान, स्वार्थ कीच में नीच की, नियत सके न जान। राजपाट सब हार कर, हारे भाई चार, दास बने दासी बनी, पांचालीसी नार। जुआ बुरा है खेलना, करे बुद्धि का नाश, धर्म राज का धर्म भी बंधा जुए के पाश। पार कर गया पाप की हर सीमा को नीच, कुल मर्यादा खींचता, भरी सभा के बीच। गूंज उठी आकाश में नारी की आवाज, सन्नाटा सा छा गया बीच सभा में। आ जो भी नारी जाति का करता यूं अपमान, उसका नाश अवश्य ही कर देता भगवान।